एक बार की बात है। तालाब के किनारे एक कछुआ रहता था। पास ही पेड़ पर एक चिड़िया रहती थी। गर्मी के दिनों में पानी कम होने लगा। चिड़िया उड़कर दूर दूर से पानी पी आती, लेकिन बेचारा कछुआ धीरे धीरे चलकर थक जाता। चिड़िया ने सोचा, अगर मैं रोज थोड़ा थोड़ा पानी ला दूं, तो मेरे दोस्त की मदद हो जाएगी। वो रोज अपनी चोंच में पानी लाकर तालाब में डालने लगी। धीरे धीरे तालाब भर गया। कछुए ने खुशी से कहा, सच्चा दोस्त वही है जो मुश्किल वक्त में काम आए।